हाय दोस्तों, हमारे सामने खड़ी है कौन सी ट्रेन। आज हम आपको बताएंगे। आप देख सकते हैं और आइडेंटिफाई वंदे भारत ट्रेन हमारे सामने खड़ी है। हम इसका फ्रंट साइड दिखाएंगे। छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस वंदे भारत एक्सप्रेस हम नहीं चढ़ेंगे क्योंकि हमारा रिजर्वेशन नहीं है। हमारा दूसरा ट्रेन का है। इसकी फ्रंट साइड आप देख सकते हैं वंदे भारत। फ्रंट साइड आप देख सकते हैं। आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट में जरूर बताना। छत्रपति शिवाजी महाराज बाय दोस्तों।